अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हीलिंग हिजामा क्लिनिक्स में डॉक्टर अस्मा महमूद हूँ और काफ़ी अरसे बाद हमारी मुलाकात हो रही है। और ये है कि आज के लाइव सेशन में बेसिकली हम एक टी बनाएंगे और उस टी का सिर्फ फ़ायदा ये नहीं है कि वो नज़ले ज़ुकाम खांसी के लिए अच्छी, और ये शर्तिया है। अगर आप में से किसी को, कि आजकल एक जो है ना वो सर्दी की लहर जो है वो चल रही है, और ये हमारी जो कोल्ड वेव है ना, इसके अंदर हमारा टेम्परेचर जो है वो बिलो माइनस भी गया हुआ है। और इसके अंदर सबसे पहली बात तो ये है कि एक तो एंटीबायोटिक का बेजा इस्तेमाल जो है ना उसका कोई फायदा नहीं है। एंटीबायोटिक का मतलब होता है कि जो बैक्टीरिया को मारेंगे, ठीक है ना। लेकिन अगर कोई चीज वायरल है या सीजनल है तो उसकी वजह से आपको, जाहिर सी बात है, एंटीबायोटिक्स के आप जितने मर्जी कोर्सेज कर लें आपको फायदा नहीं होगा। तो पहली बात तो ये कि जहन के अंदर रख लें कि एंटीबायोटिक्स जो है वो वायरल फ्लू जो होता है या सीजनल फ्लू है उसके अंदर कोई फायदा नहीं देते। हालांकि हमें लगता यही है कि चूंकि फ्लू हो रहा है तो इसलिए हमारी कोशिश ये होती है कि जल्दी से जल्दी जो है ये ठीक हो जाए, और लोग फिर एंटीबायोटिक के कोर्सेज कर लेते हैं। खासतौर पर जो छोटे बच्चे हैं, जो अभी मैं टी बताने लगी हूँ, जो तरीका बताने लगी हूँ ना, वो खास तौर पर उन लोगों के लिए जिनके घर में छोटे बच्चे हैं। और छोटे बच्चों की नाक जब बंद होती है ना तो बहुत ये है कि एक तो वो रहता है, इरिटेशन होती है, बच्चे भी रोते रहते हैं। और दूसरे नंबर के ऊपर जाहिर सी बात है कोई भी ये देखना नहीं चाहता कि हमारे बच्चे जो हैं वो तकलीफ में हो, क्योंकि बड़े लोग तो बर्दाश्त कर लेते हैं। ठीक है, तो ये आपका जो भी सीजनल फ्लू है, अभी है या कभी भी है, तो ये उसके लिए ना सिर्फ टी बल्कि एक तरीका मैं आपको बताऊंगी कि जिससे आपका हर वक्त जो है ना आपको बेनिफिशियल जो चीजें हैं जो फ्लू से फाइट करने के लिए, बेसिकली इम्यूनिटी है। बहुत सारे लोग होते हैं जिनकी ठंड हर हर सीजन में, सीजन चेंज होने की वजह से कोई जरूरी नहीं है कि आपको फ्लू हो जाए, नजला जुकाम हो जाए। ठीक है, ये जहन से निकाल दें, क्योंकि मैं पूछती हूँ अपनी फ्रेंड से कि फोन करती हूँ तो उनकी नाक बंद होती है, तो वो क्या हुआ जी, बस वो सीजन चेंज हो रहा है ना इसलिए फ्लू हो गया। तो ये तो एग्जाम से निकाल के रख दें बात की। बिल्कुल जरूरी नहीं है कि अगर सीजन चेंज हो रहा है या मौसम ठंड है या गर्म है या सर्द है, चेंज हो रहा है तो हमें फ्लू होना ही होना है। ठीक है ना, आपकी इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग हो सकती है और होनी चाहिए कि आपको ये जो मौसम का जो चेंज है ना उसकी वजह से नजला जुकाम खांसी ये चीजें ना हो। ठीक है, बहरहाल दूसरी चीज जो हमारी आज की टीम में होगी ना, वो सिर्फ ना ये कि ये जो फ्लू है सिर्फ उसके मुकाबले के लिए नहीं है, बल्कि इससे वेट लॉस जो होता है ना वो भी होता है। कि मैं आपको बताती हूँ कि ये टी कैसे बन सकती है, और इसको इन सर्दियों में, यानी कि जब मुस्तकिल सर्दियां होती हैं, तो आप कैसे कर सकते हैं। तो एक तो है कि अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो आपके घर में ये माकूल बात नहीं है कि हीटर वगैरह हो। लेकिन अगर छोटे बच्चे नहीं है, या कि अगर आप हॉस्टल वगैरह में जहाँ पे गैस की फैसिलिटी नहीं है या आप गैस नहीं चला सकते, हीटर नहीं चला सकते, तो वहां पे आप ये चीज है, इसको कहते हैं स्लो कुकर। ठीक है, ये बिजली के ऊपर चलता है और इसके ऊपर सेटिंग्स होती है हाई लो मीडियम। इसके अंदर आप ये सारी चाय के जो इंग्रेडिएंट्स हैं ये डाल के, इसको आप लो के ऊपर डाल के रख दें और आपकी ये चाय भी बनती रहेगी। और इसके अंदर जो हम चीजें डालने वाले हैं ना, बेसिकली आपका कमरा उससे महक जाएगा। और ये जो ड्राई आपकी कोल्ड है ना, जो लोगों को अक्सर ड्राइनेस फेस के ऊपर, स्किन के ऊपर ड्राइनेस हो जाती है, ड्राइनेस भी नहीं रहेगी, क्योंकि आप एक मॉइस्ट कमरे के अंदर, स्टीम कमरे के अंदर है। और आपकी एक समझ लें कि एक मुस्तकिल जो है ना वो थेरेपी, अरोमा थेरेपी जो है वो होती रहती है। ठीक है ना, तो बाकी ये कि जो लोग घर के अंदर है और छोटा बच्चों का मसला नहीं है तो आप लोग हीटर वगैरह यूज कर सकते हैं। इसके अंदर जो मेन इंग्रेडिएंट हमारी टी का होगा ना, वो बेसिकली है ऑरेंज। आजकल ऑरेंजेस आए हुए हैं और ऑरेंजेस जरूर खाएं। अक्सर मैं देखती हूँ कि लोग कहते हैं जी चूंकि मौसम खराब है इसलिए हम नहीं खा रहे ऑरेंज, गला ना पकड़ा जाए। ऑरेंज के अंदर विटामिन सी होता है, और ऑरेंज के अंदर जो विटामिन सी होता है ना, उससे ज्यादा विटामिन सी ऑरेंज की पील के अंदर होता है। ये जो छिलके हैं ना ऑरेंज के, जब आपने अपनी मौसमी है या आपका संतरा या माल्टा है उसको छील लेना, तो ये जाया नहीं करने। ये जो आपके पास जो छिलके हैं ना, ये हम अपनी टी में यूज करेंगे। ठीक है, तो इसके अंदर ये है कि ये बहुत बहुत ज्यादा, इसके अंदर जो है फ्लेवोनॉइड्स होते हैं, इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, विटामिन सी रिच होता है। या भी हम जो चाय बनाएंगे, टी बनाएंगे, या आप देखिएगा ये ऑरेंज पील टी बताते खुद जो होती है ना, वो फ्लू वगैरह के लिए यूज होती है। ये देखेंगे, ये मेरे पास बेसिकली ये एक अदद हीटर है। और ये जो हीटर है ना, इसके अंदर फायदा ये है कि ये नीचे से हीटर है और ऊपर से ना इसका छोटा सा चूल्हा है। अगर आपके पास ये हीटर नहीं भी है या आपके पास गैस कम आती है, तो आपका चूल्हा इतना तो कम से कम इस्तेमाल हो जाएगा कि आपका जो है जो छोड़ा इतना सा हमें फ्लेम चाहिए, आप समझ लें कि मोमबत्ती जितना। ठीक है, जिसके ऊपर हम अपनी चीजें जो है वो डाल के रखेंगे। तो चाय के लिए बहरहाल हमें ये तकरीबन मैंने 3 कप पानी जो है
ये ले लिया है। इसके अंदर मैं सबसे पहले मैं डालूंगी एक ऑरेंज के छिलके। ये मेरे पास एक माल्टा अगर जो आपने खाया वही आप ज्यादा भी डाल सकते हैं, कोई मसला नहीं है, लेकिन ये कि ये मैं डालूंगी। इसके अलावा मैं इसके अंदर डालूंगी, ये बेसिकली मेरे पास अदरक का तकरीबन 1 इंच का टुकड़ा है। इसको मैं ऐसा करूंगी कि मैं पीसेस जो हैं वो करके काट के डाल लूंगी। अदरक के अंदर ना जिंजर के अंदर जिंजरोल होता है। जिंजर के अंदर जिंजरोल जो होता है वो बजाते खुद एंटी इंफ्लेमेटरी होता है, एंटी आपकी इम्यूनिटी जो होती है उसको तेज करता है, और प्लस ये जो होता है ना ये आपका जो एंटी ओबेसिटी आपकी जो फैट होता है ना उसको भी डिजोल्व करता है। यानी कि ये चाय अब हम बनने के लिए रख देंगे अपनी हल्की आंच के ऊपर। प्रेफरेबली अगर आपके कमरे में होगी ना तो ये बड़ी अच्छी बात हो जाएगी कि ये मुस्तकिल मुस्तकिल जो चाय है ना ये भी बनती रहेगी, और साथ ही साथ जो है ना आपको एक आपके कमरा जो है ना वो महक जाएगा। ठीक है ना। ये मैंने डाला बेसिकली 1 इंच अदरक का टुकड़ा, और ये मेरे पास बेसिकली हल्दी है। ठीक है ना। हल्दी आजकल आई हुई है, इससे फायदा उठाएं। ये मैंने देख लें ये इस तरह के पीसेस करके तो ये मैंने ना फ्रीज कर दी हुई है। हल्दी को काटना छीलना इसलिए मुश्किल होता है क्योंकि इसका ना वो रंग जो है ये छोड़ती है, तो इसलिए ये एक ही दफा आप हल्दी लें और इसको काट के छील के ये तकरीबन आप समझ लें 1 इंच हल्दी का टुकड़ा जो है ना वो भी मैंने इसके अंदर डाल दिया। तो ये कि आप ये भी कर सकते हैं कि जैसे मैंने अभी ये जो जिंजर है अदरक है और हल्दी है इसको आप काट के इसी तरह पीसेस करके फ्रीज कर दें। आपने अब जो आपकी आइस क्यूब की ट्रे है ना उसके अंदर आप डाल के रख दें, फ्रीज हुआ होगा तो आपने सिर्फ अपना जैसे ये मैंने लिया है 3 कप जो है मेरे पास पानी है, उसके अंदर मैंने जो डाला है ऑरेंज पील, माल्टे का छिलका, विटामिन सी का रिच रिच सोर्स है। ठीक है, वेट लॉस के लिए भी अच्छा है। दूसरे नंबर के ऊपर मैंने इसके अंदर डाला जो अदरक है उसके अंदर जिंजरोल होता है वो भी एंटी इन्फ्लेमेटरी है। आपका जो बलगम है, नजला जुकाम है, उसमें से कोई प्रॉब्लम नहीं आपको होगी अगर आपने ये टी बनानी शुरू कर दी। और साथ ही हमने टर्मेरिक यानी कि उसके अंदर करक्यूमिन होता है, और करक्यूमिन के कितने फायदे हैं इसके ऊपर बहुत बहुत रिसर्च हो चुकी है। ये मैंने बेसिकली अभी अपने इसके ऊपर चूल्हे के ऊपर रख दिया है, और ये जो है ना ये हल्की हल्की आंच के ऊपर पकता रहेगा। कहने की बात ये है कि इसके पकने के अंदर आपका एक तो कमरा जो है उसके अंदर मुस्तकिल मुस्तकिल एक आपका अरोमा थेरेपी जो है वो होती रहेगी। आपके कमरे के अंदर जो है ना ये सारे विटामिन सी रिच एक अरोमा होगा। इसके अंदर करक्यूमिन, जिंजरोल, ये सारे ऐसे कंपाउंड्स हैं जो सिर्फ आपके खाने से आपको फायदा नहीं होगा, इनके सूंघने से भी फायदा होगा। ठीक है ना। बल्कि अगर ये खासतौर पे जैसे भाप लेते हैं लोग तो इस चीज इसकी स्टीम बहुत अच्छी है। और वही मैंने बताया था ना जैसे छोटे बच्चे हैं, छोटे बच्चों के कमरे में अगर ये आपके पास ये चूल्हा या ओवन आप नहीं रख सकते हैं तो आप अपना ये जो है इलेक्ट्रिक जो राइस कुकर है या स्लो कुकर है उसके अंदर डाल के आप रख सकते हैं कि मुस्तकिल आपका एक एनवायरनमेंट जो है ना वो ऐसा हो कि उसके अंदर आपके एंटी इंफ्लेमेटरी और जो एंटीऑक्सीडेंट्स हैं वो हों। ठीक है ना। बार बार अगर आपसे ये चाय नहीं बनती तो ये है कि एक तो मैंने आपको तरीका ये बताया कि ये आपका जिंजर और टर्मेरिक ये आप पीसेस काट के फ्रीज कर दें। ठीक है। अगर आपसे बिल्कुल ये आपसे बार बार नहीं काटा जाता या आपके पास फ्रिज की या फ्रीजर की सहूलत मौजूद नहीं है तो आप इससे ज्यादा, मैंने तो सिर्फ 3 कप बनाया है ना, आप इससे ज्यादा से फॉर एग्जाम्पल 2 लीटर या 3 लीटर के अंदर ये अपना जो चाय है ये बना के रख लें। ये मेरे पास देखें ये बनी हुई है, और ये इनफैक्ट ये मेरे पास आप समझ लें इसका एक्सट्रैक्ट जो है ना जिंजर का, ऑरेंज पील का और ये जो है टर्मेरिक इसका एक्सट्रैक्ट ये मैंने बेसिकली बना के ये मैंने 1 लीटर की बरनी है इसके अंदर ये मैंने भर के रख लिया हुआ। अब जब भी मुझे चाय की जरूरत होती है तो मैं इसके अंदर से 1/4 कप निकालती हूँ और बाकी का 1/4 कप, बाकी का 3/4 कप जो है वो बॉइलिंग वाटर डाल के, और ये मेरी चाय जो है ये फौरन से फौरन तैयार हो जाती है। तो ये चीजें अगर आप अपने पास रख लेंगे ना तो आपकी सर्दियां बहुत अच्छी गुजर जाएंगी, आपकी भी बच्चों की भी। और ये जो टी है ये तो बहुत बहुत शानदार है कि ना सिर्फ इससे ये होगा कि आपका नजला जुकाम खांसी ठीक होगा, इनमें से ये तीनों चीजें वेट लॉस भी करती हैं। टर्मेरिक के फायदे बहुत ज्यादा हैं। करक्यूमिन वेट लॉस करता है, बहुत बड़ी बड़ी रिसर्च हो चुकी है इस चीज के ऊपर। करक्यूमिन के अलावा एंटीऑक्सीडेंट वेट लॉस के अलावा एंटी ओबेसिटी। इसी तरह जो आपका जिंजर है अदरक है उसके अंदर
जिंजरोल होते हैं। जिंजरोल जो होता है ना, वो बजाते खुद जो है ना, इसके बहुत ज्यादा फायदे। जिंजरोल जो है वो चूहों को खिलाया गया है ना, तो एपेटाइट सप्रेसेंट है। क्योंकि आपकी आपकी सर्दियों में ना आपको भूख ज्यादा लगती है, तो ये नहीं होना चाहिए कि हमने सर्दियां तो गुजार ली, ठीक है, नजला जुकाम खांसी के साथ, और उसके बाद अक्सर लोग जो होते हैं ना, उन्होंने वेट गेन किया होता है। तो ये जरूरी नहीं है आपका वेट गेन हो। अगर आप ये चाय पी रहे हैं, या आपने चाय बनने रखी हुई है, या अगर आपके पास इस तरह हीटर के ऊपर या स्लो कुकर के अंदर बन रही है, तो आप जब चाहें इसको निकालें, इस्तेमाल करें। और ये है कि ये आपका वेट लॉस का भी काम करेगी, फ्लू का भी काम करेगी। तो ये है कि ये बहुत बहुत अच्छा है, और ये हमारे घर में खुद जो है ना, इसको हमने यूज किया, और इस सर्दियों में बहुत बहुत जो है अल्लाह का ताला का फजल है। वरना यही होता था कि कोई ना कोई एंटीबायोटिक का कोर्स जो है ना वो चल रहा होता था। तो ये है कि यही मैंने दिखाना था और बताना था, शेयर करना था, क्योंकि ये बहुत ज्यादा फायदेमंद है। अब इस टी को अगर आपने मीठा करना है, या इसके अंदर लीमू डालना है, या आपने इसके अंदर स्टीविया डालना, अगर आप कीटो डाइट कर रहे हैं, तो ये आपकी मर्जी है। लेकिन ये कि ये बहुत इफेक्टिव कंकॉक्शन है, और सबसे अच्छा तरीका इसका ये कि ये आप मुस्तकिल अपने चूल्हे के ऊपर रख दें, ताकि ये मुस्तकिल आपको जो है ना एक अरोमा थेरेपी हो जाए, और आपका कमरा भी जो है ना वो महकता रहे। जो मैं एक एमबीबीएस डॉक्टर हूँ, लेकिन नेचुरोपैथी के अंदर मेरा इंटरेस्ट इसीलिए डेवलप हुआ था, क्योंकि जब तक मैंने मेडिसिन पढ़ी थी ना, तो मैंने साइड इफेक्ट्स याद किए थे। जब से मैंने नेचुरोपैथी पढ़नी शुरू की है ना, तब से मैंने साइड बेनिफिट्स पढ़ने शुरू किए हैं, ठीक है ना। अब ये जो जिंजर है, जिंजरोल है, आपका टर्मेरिक के अंदर करक्यूमिन है, ये सारे एक्टिव कंपाउंड्स हैं, इन सब पे बहुत बहुत रिसर्च हो चुकी है। और ये ना सिर्फ फ्लू को फाइट करते हैं, और फ्लू को ये नहीं फाइट करते कि जैसे एंटीबायोटिक्स हैं या एंटीवायरस हैं कि जहर दे के मारा हमने। ये बेसिकली आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रांग करते हैं, ठीक है ना। आपकी जो बॉडी फंक्शन है ना, कि आपकी बॉडी इस कैपेसिटी में आ जाती है कि वो चीजों के साथ फाइट कर सके। मुझे बहुत ठंड लगती है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है, मुझे कभी नजला जुकाम खांसी ब्लॉक नोज ये प्रॉब्लम्स नहीं हुई है। तो इसके अलावा अगर आप लोगों के जहन में कोई सवालात हैं, तो आप अभी भी कर सकते हैं। इंशाल्लाह इंशाल्लाह आप मैसेज इधर ड्रॉप कर दें नीचे कमेंट बॉक्स में, तो मेरी कोशिश यही होगी कि मैं फौरी फौरी रिप्लाई करूं। हमें इंस्टाग्राम के ऊपर फॉलो कीजिएगा, हमारा जो फेसबुक पेज है वो आप जरूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स को जो है वो भी बताएं। और ये है कि जो यूट्यूब चैनल है हमारा, वो अगर आप विजिट कर लें, उसको लाइक कर लें। तो ये है कि ये इस तरह ये और इसके अलावा बहुत सारी रेसिपीज जो है ना, उसके ऊपर मैंने शेयर की हुई है। और ये है कि ना सिर्फ वेट लॉस के ऊपर जो है वो गौर करें, बल्कि सेहतमंद होने के ऊपर, इम्यूनिटी के ऊपर, स्ट्रेंथ जो है ना, इम्यूनिटी वो आपकी जो है ना वो स्ट्रांग होनी चाहिए। तो अपना बहुत बहुत ख्याल रखें, मुझे अपनी दुआ में याद रखें। आइंदा इंशाल्लाह जल्दी मुलाकात होती है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।